आज हम बात करेंगे कप के बारे में। कप, ये वाला नहीं, कप सिरप वाला कप जो हमें हो जाता है थोड़ी सी हमारी लापरवाही की वजह से। बहुत कुछ होता है, जैसे हम ठंडा खाना बहुत खाते हैं, अपना ध्यान नहीं रखते हैं, पोल्यूशन में बहुत घूमते हैं, उन सारी चीज़ों से। तो मैं बना रहा हूँ आज कप सिरप। कप सिरप नहीं, एक रेसिपी है। ये सफ़ेद मिर्च, हल्दी, पीपली और सौंठ पर सूखा हुआ अदरक, इन चारों को मिलाते हैं। आपको करना क्या है, इन चारों को एक एक चम्मच मिला के रखना है और उसके बाद हल्दी, पीपली का पाउडर। पीपली थोड़ी स्ट्रॉन्ग होती है तो बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं आती है, थोड़ी कम डालें। और अदरक पाउडर, बस इसको मिला के रखना है। इसको रखा और इसी के साथ हम करेंगे थोड़ा सा पानी गरम। सिरप की बात हो रही है तो लिक्विड होता है। और ये ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं बनाना है, जितना मुश्किल से 60 या 70 ml वाटर। जैसे सिरप कैसे पीते हैं कि आप 4 ढक्कन जो है वो दिन में 4 बार लेना है, तो हम इस रेसिपी को भी उसी तरीके से इस्तेमाल करेंगे। ये मिल गया। ये पाउडर जो है आपने पानी में डाल देना है। वाह, उबालना ज़्यादा नहीं है, एक बार गर्म पानी में थोड़ा मिल जाए, थोड़ा गुनगुना पानी रहे। ये देखिए, ये जब रेडी हो जाए, एक उबाल आ जाए थोड़ा, इसको ये देखिए आपका रेडी हो गया। अब जब ये एक उबाल आ जाए, इसमें थोड़ा सा पीलापन भी को हल्दी की वजह से और थोड़ा पीपली और अदरक का खुशबू, इसमें डाल दे शहद। शहद को पकाते नहीं है कभी भी, तो जैसे ही हम शहद डालेंगे इसको बंद कर देंगे फायर को। ये देखिए, वाह, तो ये बन गया आपका कप सिरप। और इसको लेना है अपने ये मैंने 4 गिलासों में क्यों भरा है, इससे आपको पता चलेगा कि इससे ज़्यादा क्वांटिटी में आपको नहीं लेना है। अब इसी के साथ साथ मैं आपको दिखाता हूँ इसके फ़ायदे क्या होते हैं। फ़ायदे से पहले ये लेते कैसे हैं। 30 ml से ज़्यादा ना हो। इसको पीने में कम से कम आपको 10 से 15 मिनट लगने चाहिए। ऐसे नहीं कि लिया और जैसे पी लिया। इसको पीते हैं जिस तरीके से धीरे धीरे इसकी चुस्की ले लेके पिए। और ये पीने के बाद कम से कम आधा घंटा जो है आपने पानी नहीं पीना है। क्यों नहीं पीना है? नहीं तो इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। दूसरी चीज़, आपको 4, 5, 6 दिन से ज़्यादा अगर आपको कफ है तो आप प्लीज़ डॉक्टर को दिखाएं, ताकि वो आपको बता सकता है कि और क्या चीज़ है। बिकॉज कफ जब होता है तो एक चीज़ लेके नहीं आता है, वो बहुत सारी चीज़ें लेके आता है। तो ये देखिए आपने कफ सिरप की रेसिपी, और ये लेने से आप कफ से दूर रह सकते हैं। तो आइए देखते हैं क्विक रिकैप। कफ सिरप बनाने के लिए हमें चाहिए व्हाइट चिली, टर्मरिक, पिपली, ड्राई जिंजर और हनी। सबसे पहले एक बोल लेकर उसमें हल्दी पाउडर यानी टर्मरिक पाउडर, पिपली पाउडर, व्हाइट चिली पाउडर और जिंजर पाउडर मिला दें। अब एक पैन में पानी गरम करें और उसमें ये मिक्सचर डालकर बॉईल कर लें। अब इसमें हनी डाल दें। कफ सिरप को स्मॉल ग्लासेस में सर्व करें। तैयार है राहत देने वाला ये कफ सिरप। For more recipes, subscribe to our channel, My Food Stall.